हाँ गिफ्ट, जल्दी इन्हें खोल के देखता हूँ। बच्चे रुक जा, इन गिफ्ट्स में बॉम्ब भी हो सकता है। जल्दी इस वाले गिफ्ट में देखता हूँ। अरे इसमें तो एक बॉम्ब है। अब इसके अंदर देखता हूँ। इसके अंदर भी एक खतरनाक शेर है। अब इस लास्ट वाले को भी देख लेता हूँ। उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। अरे इसके अंदर भी ज़ॉम्बी है। बेटा हमें अनजान लोगों से गिफ्ट